एबे आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र पक्षर एक बड़ खबर अथवा पाणीपाग जनित एक विशेष सूचना सामना आसी। बर्तमान जहाँ सूचना मिली आसंता 48 घंटा पर्यंत ओडिशा रे प्रबल तीव्र मात्रा वर्षार संभावना रही एने आंचलिक जलवायु केन्द्र पक्षर केतक जिला वार्निंग जारी कर तेबे आगामी ओडिशा रे अधिकरू अधिक मात्रा वर्षार संभावना होता बेले केतक जिले में नियटिया वर्षा जारी रही जमापड़ी। तेबे केउ सब जिले में अधिकरू अधिक मात्रा वर्षार संभावना रही ताने वीडियो संपूर्ण अपडेट पाइपर। ता पूर्व वीडियो को लाइक करूँ, चैनल को सब्सक्राइब कर पाखर बेल आइकन को दबाई ऑल नोटिफिकेशन उपरे ऑन कर रखंतु जहाँफल न्यूज रिलेटेड लेटेस्ट वीडियो अथवा पाणीपाग जनित संपूर्ण सूचना आम चैनल रे आपण पाई परिबे। ताले लेट न करी चलंतु खबर उपरे नजर पकाइबा। तो वर्तमान जहाँ सूचना मिली राज्य में आसंता 48 घंटा पर्यंत प्रबल तीव्र मात्रा वर्षार संभावना रही भुवनेश्वर आंचलिक पाणीपाग केन्द्र पक्षर सूचना मिली। आसंता काली अर्थात गुरुवार सकाल 8:30 जाए 21 जिले में येलो वार्निंग जारी होती। दक्षिण बांग्लादेश और तत्संलग्न उत्तर अंचल सदृश लघुचाप सक्रिय रही प्रभाव में अधिक घनीभूत हो उत्तर और पश्चिम दिग को गति कर येलो मार्क लो प्रेसर परिणत होगी आकलन कर विभाग पक्षर। यह प्रभाव में राज्य में आसंता 2 दिन पर्यंत प्रबल तीव्र मात्रा वर्षार संभावना रही जमापड़ी। आज राज्य में अनेक जिले में हालुकारू मध्यम वर्षार संभावना होता बेले गोटे दुईटी स्थान में प्रबल वर्षा होबार रेकर्ड कर आसंता काली केन्दुझर, सुंदरगढ़, संबलपुर, देवगढ़, झारसुगुड़ा यह 5 जिले में प्रबल वर्षा येलो वार्निंग जारी होती। तेबे पाणीपाग विभाग पक्षर यह सूचना दी जाइए। सेठरे 7 ରୁ 11 मिलीमीटर वर्षार संभावना रही जमापड़ी। सेठरे 7 ରୁ 11 सेंटीमीटर पर्यंत वर्षा होबार संभावना रही। आसंता 23 तारिख पर्यंत प्रबल वर्षा को संभावना रखे आंचलिक जलवायु केन्द्र पक्षर 22 जिला वार्निंग होती। तेबे केउ सब जिले में अधिकरू अधिक मात्रा वर्षा रही आगामी दिन में आंचलिक जलवायु केन्द्र पक्षर स्पष्ट जणाई दिया। तेबे ओडिशा रे आगामी दिन में प्रबल तीव्र मात्रा वर्षार संभावना होता बेले आपण मैंने से अलर्ट रुहतु। तेबे आपण मैंने केउ जिलूर आम वीडियो को देखुंती आपण अंचल में वर्षार परिमाण केउ रही वीडियो कमेंट बॉक्स रे निश्चय कमेंट कर जणातु। तो यह आज मुख्य खबर। जदि वीडियोटी आपको भल लगी था वीडियो को लाइक करूँ, सांगसाथी सहित वीडियोटी को अधिक अधिक मात्रा व्हाट्सएप जरिए शेयर करूँ। जदि आम चैनल आप नुआ प्रथम थर पर चैनल आप वीडियो देखुंत चैनल टी सब्सक्राइब कर पाखर बेल आइकन को दबाई ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर रखु जहाँफल न्यूज रिलेटेड लेटेस्ट वीडियो अथवा पाणीपाग जनित संपूर्ण सूचना आम चैनल आप पाइपर।